दोस्तों, खेमपुर रिपेयर चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरे पास में 4440 का बोर्ड है, आप देख सकते हैं। आज ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप इस बोर्ड में ऑडियो की सप्लाई कैसे देंगे। अगर आपका बोर्ड सही है और सारी वायरिंग इसकी कंप्लीट है, आपके एम्पलीफायर में सारी वायरिंग लगी है, ऑडियो सॉकेट की है, वॉल्यूम की है और आपके सप्लाई की है, तो फिर आप इसमें ऑडियो कहाँ से या कैसे देंगे या कौन सी पिन पर आपको ऑडियो देना है। ठीक है, चाहे आप ऑक्स की लगाएं या ब्लूटूथ कार्ड की लगाएं। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बता रहा हूँ, वीडियो को बिना लंबा किए हुए। ठीक है, मैं आपको पॉइंट की बात बता रहा हूँ। इसमें आप आईसी देख लीजिए, इधर से आईसी इसके अंदर वाइट हिस्सा है, ठीक है, इधर भी, यानी कि इस आईसी के जो नंबर हैं वो इस साइड में है। तो आप इस तरीके से पहले तो समझ लीजिए। ठीक है, आईसी की जो पिनें हैं वो इस तरीके से गिनी जाती हैं, 1 2 3 4 5, टोटल इसमें 14 पिनें हैं। अगर आपके बोर्ड में इधर को, इस तरफ को, आधे बोर्ड से इस तरफ, ठीक है, अगर इसमें बोर्ड नहीं है तो आपका ये कौन सा बोर्ड होगा? शॉर्ट वाला बोर्ड होगा, जिसमें सिर्फ ऑडियो होगी, बेस और ट्रेबल्स नहीं होगा। बेस ट्रेबल्स के लिए आपका बोर्ड इतना बड़ा होना ज़रूरी है 4440 का। अगर इस साइड से सिर्फ इधर का इतना बड़ा है तो आप समझ सकते हैं कि सिर्फ वो ऑडियो बोर्ड है। ठीक है, इधर का हिस्सा बेस ट्रेबल्स का है। अगर आपका बोर्ड छोटा वाला है तो आपको ध्यान रखना है कि 2 नंबर पिन जो है, ठीक है, 1 2, ये जो 2 नंबर की पिन है ये ऑडियो की पिन है। तो आप इस पर यहाँ पर ऑडियो दे सकते हैं, ठीक है, या फिर यहाँ से एक यहाँ पर रेजिस्टेंस है शायद, या फिर रेजिस्टेंस है तो आप यहाँ भी दे सकते हैं। ये ऑडियो की पिन है। ठीक है, इस पर जब आप ऑडियो देंगे तो आपकी ऑडियो आईसी में जाएगी डायरेक्ट, साउंड आएगी लेकिन बेस और ट्रेबल्स नहीं आएगा। हालांकि इसमें बोर्ड में है लेकिन आएगा नहीं। अगर आपको बेस और ट्रेबल्स चाहिए तो फिर आपको जो सप्लाई देना है ऑडियो की, वो देना है आपको। मैं अभी आपको दिखाता हूँ, देखिए इस तरफ से, ठीक है, यहाँ पर आपको देखना है 104 नंबर का पीएफ यहाँ पर है। ठीक है, देख लीजिए, ये आपको दिख नहीं रहा है क्लियर, लेकिन ये वाला पीएफ जो है ये 104 नंबर का है, देखिए। ठीक है, वैसे ही जो इसकी इस साइड वाला है वो भी 104 नंबर का है, वो भी दिख नहीं रहा है लेकिन 104 नंबर का। ठीक है, ये दोनों पीएफ जो है ना, ये आप देखिए कि इसके एक लेग, ठीक है, यहाँ पर आया है जो कि रेजिस्टेंस पर है, और जो दूसरा लेग है वो यहाँ है। ठीक है, वैसे ही इस अंदर वाले पीएफ का भी एक लेग यहाँ पर है। ठीक है, इस पर आप देख सकते हैं वायर पहले कभी लगी भी है, यानी कि इससे सप्लाई कहीं नहीं गई है। ठीक है, तो ये दोनों जो पीएफ हैं ये ऑडियो के लिए हैं। यहाँ पर आप एक चैनल की वायर लगाएंगे तो इसकी सप्लाई यहाँ आएगी, ठीक है, यहाँ से होते हुए इस चैनल में आएगी। इस पर सप्लाई देंगे तो यहाँ आएगी और यहाँ से होते हुए इस इतने हिस्से में आएगी। ठीक है, एक लेफ्ट का मान लीजिए ये है तो राइट का ये है। ये जो पिने हैं टोटल 1 2 3 1 2 3, ठीक है, बेस और ट्रेबल्स की हैं एक चैनल की, ये बेस और ट्रेबल्स की हैं दूसरे चैनल की। तो अगर आपको इस वाले बोर्ड में ऑडियो देना है, बेस ट्रेबल्स के साथ साउंड लेना है, तो आपको देखना होगा इसमें 104 नंबर का पीएफ। कुछ ऑडियो बोर्ड में एक जगह होते हैं, कुछ में एक चैनल में एक पीएफ लगा होता है, दूसरे चैनल पे दूसरा पीएफ, यानी कि अलग अलग भी हो सकते हैं। तो आपको इसको ढूंढना होगा और इसका जो एक लेग है जो खाली हो, जिसमें कोई सप्लाई ना हो, आप उस पर ऑडियो की वायर को लगा दें। आपकी जो वायर होगी ना उसमें 2 वायर होंगी, ठीक है, एक आपकी यहाँ पर जो होगी वो नेगेटिव की होगी और एक साउंड की होगी। तो जो आपकी साउंड वाली वायर होगी वो आपको लगाना है, या तो पिन पर लगाएं या यहाँ पीएफ पर लगाएं। और जो आपकी ये वाली वायर होगी नेगेटिव वोल्ट की, वो अगर आप ऑडियो यहाँ देना है तो नेगेटिव यहाँ से ले लें, यहाँ जहाँ भी हो ये नेगेटिव है, ठीक है, यहाँ से ले लें। अगर आप ऑडियो यहाँ 2 नंबर पर दे रहे हैं तो यहाँ पे नेगेटिव ये वाला है, ठीक है, जो कि आपके 3 नंबर पिन पर भी है। तो इस वाले नेगेटिव पर वायर लगाएं। ठीक है, वायर आप दोनों लगाएंगे तभी इसमें आवाज़ आएगी। एक वायर आप लगाएंगे तो सिर्फ हमिंग आएगी, आवाज़ नहीं आएगी। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। इस तरीके से आप अपने 4440 बोर्ड में सप्लाई दे सकते हैं, चाहे आपके पास कोई सी भी मॉडल का बोर्ड हो, छोटा बोर्ड हो या बड़ा बोर्ड हो। ठीक है, तो आपको इस तरीके से ऑडियो की वायर लगाना है। ऑक्स की लगा दें या ब्लूटूथ कार्ड की, या फिर आप
AV वगैरह की भी वायर आप इसी तरीके से लगा सकते हैं। दोस्तों मैंने आपको फुल डिटेल के साथ बताया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर इस वीडियो को ज़रूर करें। आप हमारे वीडियो को लाइक करके सपोर्ट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप वो भी कर लें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।